तो हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। अभी सुबह के 8 बज रहे हैं। तो आज मैं एक चैलेंज करना चाहती हूँ। मतलब कि मैं घर का सारा काम करूँगी, आपके सामने कैमरे के सामने बोलूँगी जब, लेकिन घर में कोई कुछ बोलेगा तो उनसे नहीं बोलूँगी। उनका सारा का कुछ काम करने के लिए बोलेंगे तो वो कर दो, लेकिन कोई बोलेगा तो उसका रिप्लाई नहीं दूँगी, जवाब नहीं दूँगी, नहीं बोलूँगी। देखते हैं क्या रिएक्ट करते हैं सब लोग। तो गाइस अभी दादी को कुछ समझ नहीं आ रहा और मुझे ज़रूरत पड़ी है उनसे बोलने के लिए, क्योंकि चाय बना रही हूँ और मेरे पास अदरक नहीं है। और मैं पूछूँ कैसे कि अदरक कहाँ है? खोजते हैं मिल जाता है तो ठीक है, नहीं तो फिर भी नहीं बोलूँगी। मैं बिना अदरक के चाय पी लूँगी। तो गाइस मुझे फ्रिज में और टोकरी में भी अदरक नहीं मिली, क्या पता अदरक ही ना हो। तो मैं चलती हूँ, वैसे चाय बना लेती हूँ। देख देख चाय बनावे देखिए मैं और अगर ना भी दिया था यार। अभी हम बैठा बोलवा ना कर हेलो गाइस, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे मैगी करो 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 करो। फिर रे वो बोले चावा तो गाइस लोगों ने बहुत कोशिश की मुझे बुलवाने की, लेकिन मैंने नहीं बोला। अभी मैं बाहर पापा को चाय देने जा रही हूँ। देखते हैं, वैसे तो कुछ बोल नहीं रहे, बोलेंगे ही नहीं फिर भी। तो मेरा वीडियो ऑन था तो उसके फ्लैश का टॉर्च ऑन था। दूसरे को बोले लाइट ऑन है, लाइट ऑन है। मुझे तो दिख भी नहीं रहा था कैसे वीडियो रिकॉर्डर है, बाकी बाहर बहुत धूप है। चलती हूँ, मेरा चाय पराठा बन गया है, खा लेती हूँ। तो गाइस मैं चाय में चीनी डालना बोल रही थी और पापा वापा सब लोग पी लिए। मुझे ये समझ नहीं आ रहा, ये लोग भी नहीं बोल रहे। मेरे प्लान के बारे में पता है तो मैं चल गया। सूरज तो बोल रहा है आज गूंगी बनने का नाटक करेगी। क्या वो समझ तो नहीं गया मेरा चैलेंज। देखते पहले नाश्ता कर लेते हैं। चाय में चीनी डाल ली। नहीं ना खाबी कौन छे खाला मैं जरूर ना खाती है। खा लो खाला ना चला देदा गरम खाला केहू खाजी गरम खा लो तो फिर हमें खाए ना खाए खाए देदा ना खाए आज ले हो हमने कहा इस मिट्टी का चूल्हा बनाने जा रहे हैं, उसके लिए वो टीना काट रहे हैं। तो मैं बोलूँगी नहीं पापा से, लेकिन बस वैसे इशारों में जितना हो सकता है उतना करेंगे, ठीक है? चलिए देखते हैं क्या होता है।
छोटा पड़ गया 23 हम चल चल 23 30 हां कैसे बता चल नहीं मतलब तू दादी सब जाई नहीं हमरा बेटा तू दे दे साइकिल लिया ना तो पूरा मेजरमेंट हो गया। इसको काट के निकाल देंगे, यहाँ पे रोड लगाएंगे और इसको ऊपर से काट देंगे। ओके गाइस गाइस हमारा चूल्हा कुछ ऐसा रेडी हो गया है, कल बनेगा मिट्टी वगैरह लगा के। अंदर चल गया तो गाइस इन लोगों को मेरे बोलने ना बोलने से कोई फर्क नहीं पड़ रहा, इन लोगों का काम कर दे रही हूँ तो मैं समझ ला के दे जो क्या काम कर रहा हूँ, बोल के करना ही क्या है। बहुत बुरा फील हो रहा है मुझे। चलो खाना खाइए आ बेटा तू खा गया वहां से खा गए हैं बोला तो बोलने नहीं सकते तू खा पाएगा तू खा तो खाना खा चलो जा बड़ा हो जा मुझे खाना था तो मैं बोल नहीं सकी, तू ऐसे तो कर ही सकती हूँ और तो हाथ धो के खाना खा लेती हूँ। चट्टी पे दादी धरी है और मैं अकेली। देखते हैं, नहीं बोलते तो दादी क्या करती हैं, क्या हो रहा है। तो गाइस ये बर्ड है वो खिड़की पे खट खट करती है। तो गाइस लाडल रो रही है क्योंकि वो इतने दिन से स्कूल नहीं जा रही थी, मैं उसको बोल रही थी रोज जाओ। तो आज इसकी फ्रेंड फोन करके बोल रही है कि इतना सारा कॉपी कंप्लीट हो गया है। बोल दे जाए तो कुछ से करे कुछ से किया दे ना दे तो कैसे कर फिल्म खोले देवी गाड़ी से जाई अरे बाप रे बाप तो तलवार खाए तो ना भी मसाला खाए तो ज्यादा पहले फोन कर भी बाबू जी ने रखा ना ये कहाँ है पत्तील लेके जो थका नहीं बहुत भी भगवान इतना लकड़ी मत रहा थे सुना वो हमें को शादी भर बहुत भी भगवान उससे बहुत नहीं से नहीं काम कर मैं ऐसे तो लेके नहीं के नहीं तो बाबू में ना छियो हो हाँ हो सब ना बुराई देखा तो ये बंद आता है यार व्यवस्था तो कम है अरे ऐसा मिटा दे फ्रिज में तीन चार पाँच छः ले जाते हैं ये लोग तो मुझे सीरियस ही नहीं ले रहे, मतलब मैं बोल नहीं रही, चुपचाप बैठी बस बताए जा रहे हैं, सुने जा रहे बस चुपचाप मैं लोग की बस बातें सुन रही हूँ, कुछ बोल रही, लोग सीरियस ही नहीं ले रहे। पूरा चैलेंज की धज्जियाँ उड़ी है मेरी। जब खाना बनाना आएगा तब नहीं बोलूँगी, तब देखते हैं क्या करते हैं लोग। जैसे खाना नहीं खा रही थी तो वैसे ही देखते हैं, खाना खा रही थी लेकिन बोल नहीं थी क्योंकि मुझे तो खाना ही था। मतलब गाइस कुछ भी मतलब नहीं बोल रही तो थूक ली हूँ, दवाई डाली हूँ। गजब है यार।
Да. अडल मुझे मुंह में थूक लेके चढ़ा रही है, मुझे गुस्सा आ रहा है। मुझे बोल बोल के मारने का मन कर रहा है मुझे से। सामान की लिस्ट दे रही है, सामान जाके बाजार लेके आए। फिर भी ढिर नरी आ रही है, जा ही नहीं रही है। क्या ही बोलूं, यहीं पे बैठ रहूंगी चुपचाप, देखते फिर क्या करते हैं लोग। बच्चे बाप रे के कम मत करती। अच्छा ना लगा था। ये नहीं लेना कि आज मैं ब्लॉगिंग करूंगी गाइस, आप बिना बोले। पता एक दिन फिर अब न बोले काम करेंगे। देखो मैं देखा का मरचा तो कहा सब कह रहे भाई मरचा रखल और कर खला इंग्लिश में कर अब इंग्लिश में क्या लिखा सनक्रीम मुंह ना तो और हमने बोला तो तुम इंग्लिश ना लिया क्या है ये क्या है ये ना पता क्या लगा जला क्या नाम है घर नाम बताओ लाडल जानबूझ के ऐसा करे कि मैं बोल दूं। उसको पढ़ने भी आ रहा था तो इसीलिए मैंने डिब्बा इसका खत्म क्रीम का स्किनशॉट का पकड़ा दिया। कुछ भी हो चाहे मैं बोलूंगी तो नहीं। जाए छट्टी पहले सामान लेके आए। स्क्रीन फूड और हाई हाई का और ये हाई का अभी तो बता तीनों का बता समझ दादी ये बता कि जब ने चाह तो बतावे मुझे ना बता ये मेरे पास चप्पल चप्पल तो लेके तेरी पाई की चल पापा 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 दे दिए उसको ले आइए बड़ा लिया बेटा कल जाओ खुद चला लिए अच्छा कहाँ लिखा है पापा से पूछना वो फिर जाके लिया दे ना अच्छा
बड़ी हरामी लड़की है ना। आप मेरी एक्टिंग करके जानबूझ के हंसाएंगे कुछ करके बस बोलवाना चाहती, नहीं बोलना छोटा चलो तो इतनी हंसी आ रही थी मुझे, इतनी हंसी आ रही थी, मैं तो कंट्रोल नहीं कर पा रही थी। अब भाई की वजह से देखते हैं क्या नौटंकी करती है वो। हम चाय बनाए, हमें बिस्कुट बोल के पापा नमकीन देना। हम भी लगा चत्ती में चलने लगा था, लेकिन हम क्या करेंगे, हम बच्चा के भागा देंगे। चट्टी पे चला था, लड़ जा बेचारा। एक खाती आज मैं कैसे चाय बनाऊंगी कि आप देखना चाहते हैं कि मेरी चाय पीछे पीछे चलती रहेगी। तो गाइस ऐसा लग रहा है जैसे लग रहा है गूंगों का व्लॉग चल रहा है। मतलब वो इतनी शातिर लड़की है कि वो मेरा सारा प्लान चैलेंज चौपट कर देगी। चलो इसका चाय देखते हैं। और मैं वो छीन देती हूँ। दो बिस्किट दो मेरा। बिस्किट को नहीं दे देंगे गाइस, बहुत हरामी है। गाइस बिस्किट दबा दीजिए ना, तो फिर आपकी जो यूट्यूबर है उनकी तो सेट हो जाएगी। एक काम कर छी ना, अब आपको जो हमारे साइकिल आनंद ले लेना हमारे ले लेना इंजरिया। अब जब बन जी तो बन, अरे मतलब लेके गई ना आधा दूर में कि सब्जी लेके आई तो दे दे, तो फिर दे दिया और फिर जाए साइकिल चलाओ। इतना दिन बाद साइकिल चलाई और उसके बाद अच्छा ओके तो बोलेगी रुक रुक लेके कहाँ बोलिए देव। कैसा लगा पता नहीं।
ले लो ना, ऊपर ले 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 तो ले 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 ले। हमकी लगा था मुझे ज्यादा एक बजे लेट। बहुत मीठा चाय बनाएगा इस, बहुत ज़्यादा अच्छा चाय नहीं बनाने आता है उसको। मुझे बड़े नहीं है। हाँ आधा आधा गिलास चाय पी चुकी है, तो कॉफ़ी पहले भी बोल देती मैं बना देती। तो चाय पीने के बाद कॉफ़ी पियेंगी। ये दूध तो लग रहा है हमारे 50 किलो के घर पे रखा हुआ है। चलो तब तक मैं चावल फ्राई कर लेती हूँ। तो बना लेने तो हमारा छप्पा ले ले ना। खाना खाते हैं। गाइस मैंने सोयाबीन मंचूरियन बनाया था, इसकी सारी ग्रेवी सूख गई। बहुत बुरा हुआ। मैं प्याज से बनाई थी मेरे लिए। तो बाकी गाइस आज के लिए बस इतना ही। और इग्नोर मतलब रिप्लाई ना दे के कोई मज़ा नहीं है। मतलब रिप्लाई ना दे के काम कर दो, रिप्लाई नहीं दी कोई फर्क नहीं पड़ा। लड़ल थोड़ी थी लेकिन सब नॉर्मल रिएक्शन रही। जब जब की बातें सुन लो फिर उनका दादी थोड़ा गुस्सा रही थी। तो बस आज के लिए बाकी ब्लॉग अच्छा हो तो लाइक शेयर कमेंट एंड सब्सक्राइब।